हाय फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आप लोग कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। सुबह के 11:30 बज रहे हैं। झाड़ू लगाने जा रही थी, सोचा वीडियो स्टार्ट कर देते हैं। और मैं दोपहर शाम तक क्या करती हूँ आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। चलो दिखाती हूँ। मेरा सुबह का सब काम हो गया है। हम तो ये झाड़ू लगा रहे हैं। हमारा खाना भी बन चुका है, सभी लोग खा चुके हैं और मैं अब दोपहर का काम कर रही हूँ। मेरा सुबह का सब काम खत्म हो गया है। मैं दोपहर का काम सब जो बाकी है वो करूँगी। और मेरा इधर झाड़ू बस थोड़ा सा रह गया लगाने के लिए, वो भी लगा लेती हूँ। और अंदर सब लग चुका है। इधर मैं गेहूँ साफ करने जा रही थी क्योंकि आटा भी ख़त्म हो गया है, तो गेहूँ साफ कर लेते हैं। गेहूँ में ज़्यादा कुछ है नहीं, बस थोड़ा बहुत मिट्टी भी नहीं, जैसे वो रखते हैं ना, तो उसमें थोड़ा गांठ उठ है एक आध दो, उसे हम साफ कर लेंगे। और आज बारिश हो रही है, नहीं तो हम इसे धो देते तो अच्छा होता। थोड़ा इसमें ज़्यादा टाइम लगता है और इसे हम साफ कर लेंगे। इधर देखिए आंगन पूरा गीला हो गया, बारिश भी हो रही है। आज एक हफ्ते से बारिश हो रही है, रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। लो, इधर बाबू भी आ गया। आके देखिए गेहूँ कैसे उठा के रख रहा है, रख रहा है। ये देखिए, मैं बोले ना कि बाबू देख उधर कैमरा लगा। तो उधर बोला है जाने दे मम्मी, कैमरा लगा है तो क्या हुआ। ये देखिए, लो अब भाग गया। मेरा सब गेहूँ बन चुका है। मैं इसे एक बोरे में भर लेती हूँ। इसी में जाएगा चक्की में पिसाने के लिए। मेरा 2-3 दिन का आटा रहता है, तभी मैं बना लेती हूँ, क्योंकि फिर जब तक जाएगा आएगा तब तक हमारा आटा का काम चलेगा, फिर 2 दिन में आ जाता है। मैं सब बोरे में भर लूँगी। इतना तो हमारा 15 दिन के लिए काफ़ी है। देखिए बारिश पड़ रही है, तो मैंने सोचा अभी हम अपना बर्तन भी धो लेते हैं। बारिश का इंतज़ार करेंगे तो पता नहीं बारिश बंद होगी कि नहीं बंद होगी। देखिए बारिश हो रही है। बारिश भी बहुत तेज नहीं है, हल्की फुल्की बारिश हो रही है। मेरा पूरा आंगन गीला है और मेरे आंगन में काई लग गई है। मैं सोच रही इस बारिश का क्यों ना फ़ायदा उठा लूँ। पूरा मुझे पानी नहीं लाना पड़ेगा, ऐसे काई को साफ कर लूँगी। एक हफ्ते से बारिश हो रही है ना, तो पूरा आंगन धूप नहीं निकले तो पूरा सब हरा हरा सा काई लग गई है। मैं इसे साफ करूँगी, आज बारिश का फायदा उठा लूँगी। जो कपड़ा धोने वाला ब्रश होता है ना, उसी से मैं रगड़ रगड़ के पूरा अपना आंगन साफ कर लूँगी, क्योंकि बारिश हो रही है। आज एक हफ्ते से तो ये धूप निकल नहीं रही है, तो ये सब गंदा हो, पैर की मिट्टी आती है, हम लोग आते जाते हैं फिर, और धूप नहीं निकलने की वजह से ना सब काई लग जाती है। तो वही मैं साफ कर रही थी कि बारिश भी हो रही है, पानी भी नहीं लाना पड़ेगा मुझे बाहर से, और मेरा आंगन भी साफ हो जाएगा। इस समय बारिश अभी तेज नहीं है, हल्की हल्की पड़ रही है। आप लोग देख ही सकते, थोड़ा थोड़ा पानी से पूरी से टपक रहा है। लो
बारिश भी तेज आ गई थी। देखिए आप लोग देख ही सकते हैं, मैं पूरा वो सब रगड़ रगड़ के साफ कर लिया। अभी झाड़ू मार देती तो गंदा से निकल जाए। देखिए कितना का इधर जो आप लोगों को दिख रहा है ना, ये गंदा गंदा जैसे, ये उतना अच्छे से साफ नहीं हो पाता है। जो काई लगी रहती है सब, क्या मालूम पहले से ऐसा है। और इधर बाबुआ कंचा देख रहे हैं, मम्मी मम्मी पानी में भीज रही। देखिए बाबू नाच रहा। लो मेरा सब पूरा आंगन साफ हो गया और बारिश भी तेज आ गई थी। करते हैं, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। मेरा आंगन भी साफ हो गया, पूरा चमक गया। चलिए बाय।